क्या आप मानेंगे कि 100 साल पहले माएँ बच्चों की खांसी के लिए उन्हें हेरोइन पिलाती थी? ये सच है। 1898 में मशहूर कंपनी बेयर ने इसे एक सुरक्षित दवा बताकर बेचा था। डॉक्टर कहते थे ये मॉर्फिन से बेहतर है और इससे बच्चों को अच्छी नींद आती है। लेकिन खांसी तो ठीक हो गई, पर लोग इस नशे के खतरनाक गुलाम बन चुके थे। जब तक सच सामने आया, लाखों लोग बर्बाद हो चुके थे। 1924 में इसे बैन कर दिया गया। शुक्र है कि आज आपकी खांसी की दवा में सिर्फ इलाज है, मौत का नशा नहीं।